मैं प्यार लिखता रहा वो प्यास पड़ती रही मुर्शद। मैं प्यार लिखता रहा वो प्यास पड़ती रही, एक नुक्ते ने मेरी मोहब्बत का सालन बना दिया। आज सुबह से मेरी तबीयत ख़राब थी तो मैं डॉक्टर के पास गया तो डॉक्टर ने मुझे बताया कि तुम्हें बीवी की कमी है। बीवी दुनिया की वो वाहिद औरत है जो आपको देख के मुस्कुराए तो दिल को घबराहट शुरू हो जाती है। छोटे कद की लड़कियां जब कमर पे हाथ रखती हैं ना तो कसम से चाय का कप लगती है। डॉक्टर ने 80 साल के बाबे से कहा कि बाबा जी इस उम्र में शादी करना जानलेवा साबित हो सकता है। तो बाबा जी ने कहा मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मार दी तो मरे। शुक्र है डॉक्टर लोग ये नहीं कहते खुले पैसे नहीं, एक और टीका लवाला। खान साहब अब तो लगता है आप ब्रेकअप करवा के ही रहेंगे। अब वो गिफ्ट नहीं पेट्रोल के पैसे मांगने लग गई है। शायद वो मुझको कहती थी कि तुम्हारी जिंदगी को जन्नत बना दूं और बनाना उसको चाय भी नहीं आती थी। चलो बताओ रॉन्ग को उर्दू में क्या कहते हैं? जिसने गलत बताया उसे थप्पड़ पड़ेगा। वो पूछना ये था कि लड़का शादी के बगैर चाचा बन सकता है, क्या लड़की भी बन सकती है? मेरा मैसेज हो ना लोगों वास्ते जेड़े सारा दिन इमरान खान गाला काट देंगे तो शाम को घरे आके पुछते हैं इमरान खान पैसे आए नहीं कि दिन हो गए रोकर नहीं देखा, आंखों में नींदें सोकर नहीं देखा। वो क्या जाने दर्दे मोहब्बत मुर्शद, वो क्या जाने दर्दे मोहब्बत जिसने किसी का होकर नहीं देखा। मैं अपनी अम्मी नू पूछया, मैं क्या अम्मी मैं एडा वड्डा किदों होवांगा जिदों तेनू पूछे बगैर घरों बाहर जा सकां। अम्मी कहंदी टुर जा एडा ते हले तेरा प्यो नहीं होया। अच्छा वीरो बचपन विच मां डरांदी हुंदी सी डड्डू नू वट्टा ना मारियो, बुड्ढी गूंगी लब्बूगी। हुण सोच आंदी आ किते इट मारी हुंदी। 12-12, 13-13 साल की लड़कियां बोलती आई एम सो हॉट। मुन्नी बुखार होगा डॉक्टर को दिखा ले जाके। आज मैंने एक कुड़ी कहंदी नंबर दो ते फिर मैं क्या तू नंबर दो, तेरा पूरा खानदान नंबर दो, मैं क्यों नंबर दो, तू नंबर दो। आज मैंने एक बाबा जी को फारिग बैठे हुए देखा तो मेरे जहन में एक सवाल आया। मैंने बाबा जी से पूछा बाबा जी हॉस्पिटल किसे कहते हैं? तो मुस्कुराते हुए उन्होंने हुक्के के एक कश लगाया और धुएं को फिजा में छोड़ते हुए बोले बेटा जो ज़मीन और आसमान के दरमियान टूल प्लाजा आता है उसे हॉस्पिटल कहते हैं।